अस्सलाम वालेकुम। एक और वीडियो में खुशामदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, अपने कामों में मसरूफ़ होंगे और अच्छी तरक्की कर रहे होंगे। आज का जो टॉपिक है वो है डेयरी फार्मिंग के ऊपर। हम डेयरी फार्मिंग बहुत ही आसान तरीके से शुरू कर सकते हैं। अगर हमारे पास अपनी ज़मीन है